आई एम MR AKD आपण मैंने देखुए पछ झरणा केड़े सुंदर देखा एटा को आसवाई हेले आपण मत कंटाक्ट करेंगे आड़े सुंदर देखा आसतु आउ एंजॉय करूँ ए झरणा को देखु पाखापाखि केते फुट हाइट हम पाखापाखि हम 40 फुट हाइट रू पानी खसुची आहरी भी तलक रही माने पूरा अंका बंका होगी पानी आसूची पानी स्वर देखु केते जोर आसूची निश्चित आसतु जगह को बहुत बहुत एक्साइटमेंट बहुत ए जगार ना हूँ राहास झरणा आपण एटा सोरो ब्लॉक बालेश्वर जिला ओडिशा रे अवस्थित। आपण निश्चित ए जगह देखु केमी कमेंट रे निश्चय कहतु भल होते भल कहे भल कमेंट देवे जदि खराब हो डिसलाइक मारे। जगार ना हूँ राहास झरणा राहास चौतिरी ये सोरो ब्लॉक सिंगाकुंटा पंचायत अवस्थित बढ़िया सरलिया ग्राम रु ठीक 1 किलोमीटर दूर एपटे बहुत उपत्यका सेपटे पहाड़ एपटे पहाड़ मझीर ग्राम ए जगार मझीर प्रमोल माने बहुत बढ़िया देखु माने बहुत बढ़िया जगार झरणा देखो वाटरफॉल केमती मत निश्चित कहे। धन्यवाद मुझे रही आम पुणी चलू पुणी गाधेबार फोटो सब शेयर करूँ। थैंक यू आउ जी भी मो चैनल सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करनी मु आहरी भल भल वीडियो आपण नहीं आसबि। जय जगन्नाथ।